आज तो इस चोर को मोदी जी भी नहीं बचा सकते, क्योंकि इस चोर ने दुनिया की सबसे कीमती चीज चुराई है और इन जानवरों के अंदर छुपा दी है। तो चलो सबसे पहले इस गधे को तोड़ कर देखते हैं। अरे दोस्तों, इस गधे में तो वह कीमती चीज नहीं है। चलो अब इस पालतू कुत्ते को तोड़ कर देखते हैं, हो सकता है वह कीमती चीज इस कुत्ते में ही हो। अरे दोस्तों, वह कीमती चीज इस कुत्ते में भी नहीं है। अब यह दो जानवर ही बचे हैं। चलो इनको तोड़ कर देखते हैं, इसमें वह कीमती चीज मिलती है या नहीं उसको देखने से पहले। रुक जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारे मोबाइल में मैजिक नहीं हो रहा है। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद इस जादुई बटन पर टैप करना है और यूज दिस साउंड दबा के रखना है और कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है मेरी बातों पर, तो बेटा तू खुद ही करके देख ले। अरे दोस्तों, इन दोनों जानवर को भी तोड़ दिया, फिर भी वह कीमती चीज नहीं मिली।